Hello students, we have started graph theory and we'll continue with that. In this class, we'll see incidence matrix, complete incidence matrix and how to write KCL using incidence matrix for a given graph. The graph will be given to you. Today we'll see graph theory, okay? So today we'll see incidence matrix for a given graph. How to write complete incidence matrix for a given graph, and using incidence matrix, how to write KCL. That we'll see. Okay. Complete incidence matrix. For a given linear graph. Complete incidence matrix for a given linear graph. And how to write KCL. That we'll see. Okay. So we'll take the example of a given graph. We'll take the example. Let the graph is given to you. A, B, C, D, four nodes and six branches. Orientation of graph, as I said already, orientation जो है इसका arbitrary हम ले लेंगे, okay? तो this is the orientation. Branch number one, branch number two, branch number three, branch number four, branch number five. Branch number 6. So this linear graph is given to you. You have to write complete incidence matrix for this, and then we'll write KCL using that incidence matrix. That is our target today. So what will be complete incidence matrix for this? Let this complete incidence matrix is A. Okay. What this A will be? A, B, C, D. So rows are nodes and branches will write 1, 2, 3, 4, 5, okay, and we'll write 6. These are the branches. This is node A, okay. So for this given linear graph, this is given linear graph. This linear graph is given to you, okay? For this linear graph, first you have to write complete incidence matrix. If you want to write KCL, then first you write its complete incidence matrix. What will be complete incidence matrix? Okay, branch number A is associated with node A and D, okay? So A toward branch 1 is towards A. A minus 1 ho jayega and it is away from D. तो D plus 1 हो जाएगा, B और C से associated नहीं है. Branch number 2 जो है, branch number 2 A और B से associated है. तो A से away है, तो 1 और B के towards है, तो minus 1. Rest are 0, 0. This orientation arbitrary हमने दे दिया है. For a given graph, for a directed graph, ये orientation आपको दिया रहेगा और otherwise दिया नहीं रहेगा. So you can make your own arbitrary orientation. And for that graph, you will write complete incidence matrix. So I am writing complete incidence matrix for this. Okay. So what about branch number 3? Branch number 3, it is associated between A and C. A se away hai, to A pe yahan plus 1 lag jayega, aur C wale ke liye minus 1, B aur D ke liye 0, 0 ho jayega. Okay. Because it is not associated with B and D. What about branch number 4? Branch number 4, it is associated between C and B. तो C और B नोड के कोरिस्पोंडिंग नॉन जीरो एंट्री होगा और A के कोरिस्पोंडिंग जीरो हो जाएगा. B के टुवार्ड्स है तो B के माइनस 1, C से अवे है तो प्लस 1 एंड दिस इज 0. ओके. सिमिलरली फॉर ब्रांच नंबर 5, ब्रांच नंबर 5 B के टुवार्ड्स है और D से अवे है. ओके. A से एसोसिएटेड नहीं है तो 0, B के टुवार्ड्स है तो माइनस 1, C के एसोसिएशन में नहीं है ये, तो दैट इज 0.
एंड डी से अवे है तो दैट इज प्लस वन. ओके सिमिलरली राइट फॉर ब्रांच नंबर सिक्स, इट इज एसोसिएटेड बिटवीन सी एंड डी, इट इज इन एसोसिएशन विथ सी एंड डी, तो सी से अवे है तो सी के कोरस्पॉन्डिंग प्लस वन और डी के टुवर्ड्स है तो डी के कोरस्पॉन्डिंग माइनस वन, और ए के एसोसिएशन में नहीं है ये तो ए इज जीरो. ओके बी से भी एसोसिएटेड ब्रांच नहीं है ये सिक्स तो बी इज ऑल्सो जीरो, सी से अवे है तो सी इज वन एंड डी के लिए माइनस वन. तो दिस इज योर कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स. वी हैव रिटन दिस कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स फॉर अ गिवन लीनियर ग्राफ. दिस लीनियर ग्राफ इज गिवन टू यू एंड वी हैव रिटन कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स फॉर दिस. ओके नेक्स्ट हाउ टू राइट केसीएल फॉर दिस गिवन ग्राफ. एक्चुअली केसीएल क्या होता है, केसीएल होता है जंक्शन रूल. ओके एट एनी जंक्शन सम ऑफ ऑल करंट्स आर जीरो इन ए गिवन लीनियर नेटवर्क. ओके तो दैट इज अ केसीएल. केसीएल हम लोग नेटवर्क थ्योरी में यूज किए हैं कि अगर एक गिवन नेटवर्क है और उसमें कोई जंक्शन है तो उस जंक्शन पे कोई नोड है तो उस नोड पे सम ऑफ ऑल करंट्स विल बी जीरो. तो ये जो लीनियर ग्राफ है एक्चुअली दिस ग्राफ इज रिप्रेजेंटिंग ए नेटवर्क. उस नेटवर्क के बदले ग्राफ बनाया गया है जो गिवन नेटवर्क आपके पास था उसके बदले ग्राफ बना है. ओके एंड फॉर दिस ग्राफ वी आर राइटिंग केसीएल. तो इट विल कॉरस्पॉन्ड टू दैट नेटवर्क जिस नेटवर्क से बना हुआ है. इसका मतलब है कि ए नोड बी नोड सी नोड डी नोड ऑल दी नोड्स आर रिप्रेजेंटिंग जंक्शन ऑफ द नेटवर्क. जो हमारा नेटवर्क था उसका जंक्शन ये रिप्रेजेंट कर रहा है ए बी सी एंड डी. ऑल दी नोड्स आर रिप्रेजेंटिंग जंक्शन ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग नेटवर्क. ओके तो जंक्शन पे सम ऑफ ऑल करंट जीरो होता है और ये जो ओरिएंटेशन हमने दिखाया है ये ओरिएंटेशन अकॉर्डिंग टू द डायरेक्शन ऑफ करंट है. ओके जैसे नेटवर्क में या तो डायरेक्शन ऑफ करंट आपको दिया रहता है या आप आर्बिट्री डायरेक्शन ऑफ करंट अज्यूम कर लेते हो, उसी तरह इस ग्राफ में भी या तो ग्राफ में आपको डायरेक्शन दिया होगा या आर्बिट्री आप अज्यूम कर लोगे. या ये अगर ग्राफ आप बनाते हो फॉर ए गिवन नेटवर्क तो जो नेटवर्क में डायरेक्शन ऑफ करंट है अकॉर्डिंगली आप इसका ओरिएंटेशन इसका डायरेक्शन आप चूज कर सकते हो. उसके अलावा भी चूज कर सकते हो तो वैल्यू कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू करंट का नेगेटिव आ जाएगा तो उसमें कोई इशू नहीं है. बट अभी आप मानेंगे कि नेटवर्क के बदले ग्राफ बना हुआ है, नेटवर्क में चार नोड्स थे, नेटवर्क में छह ब्रांचेस थे, उसके बदले नोड बने हैं छह चार यहाँ पे और छह ब्रांचेस बना दिए गए हैं और जो नेटवर्क का करंट का डायरेक्शन था ब्रांच में वैसा ही इसका ओरिएंटेशन लगाया गया है तो इट इज अज्यूम नियर. ओके तो इसका मतलब है कि जंक्शन ए पे अगर कॉरस्पॉन्डिंग नेटवर्क था तो इसका मतलब एक करंट इधर से आ रहा था, एक करंट इधर जा रहा था, एक करंट इधर जा रहा था. मींस सम ऑफ ऑल करंट्स एट ए दैट शुड बी जीरो. ओके तो इसका मतलब है कि हम ये कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स लिखे हैं. ओके तो ए रो इज कॉरस्पॉन्डिंग टू नोड ए. ओके तो यहां ध्यान से देखोगे तो एक इधर से एक इधर जाने वाला करंट और इधर तीन करंट के ब्रांचेज यहां पे मिल रहे हैं. इस जंक्शन पे तीन करंट के ब्रांचेज मिल रहे हैं. ओके तो दैट्स व्हाई यहां पे इस इंसिडेंस मैट्रिक्स में देखोगे तो इस रो में कॉरस्पॉन्डिंग टू नोड ए यहां पे तीन नॉन जीरो एंट्री है. तीन नॉन जीरो में दो पॉजिटिव है दो अवे हो रहा है. इसका मतलब करंट जो जा रहा है उसके लिए अगर पॉजिटिव है तो करंट जो आ रहा है उसके लिए नेगेटिव है. दैट मीन्स अगर हम ब्रांच करंट को आईबी से डिनोट करें. ओके अगर मान लो यहां पे हम लिखते हैं ब्रांच करंट मैट्रिक्स अगर हम आईबी लिखते हैं आईबी दैट इज आई वन आई टू आई थ्री आई फोर आई फाइव एंड आई सिक्स. दिस इज द ब्रांच मैट्रिक्स विच इज ए कॉलम मैट्रिक्स. ओके रो मैट्रिक्स में हम यूज कर सकते हैं, हम उसका ट्रांसपोज ले लेंगे. तो किसी किसी बुक में ये कॉलम मैट्रिक्स या किसी किसी बुक में रो मैट्रिक्स तरह यूज हो सकता है. ओके वी आर राइटिंग हियर आई बी इज ए कॉलम मैट्रिक्स और हमें रो में कन्वर्ट करना हो तो विल टेक ट्रांसपोज ऑफ दिस, तो इसमें ज्यादा इशू नहीं है. ओके तो दिस आई बी इज ए कॉलम मैट्रिक्स. कॉलम मैट्रिक्स में आई वन आई टू आई थ्री आई फोर आई फाइव आई सिक्स जो है ये वैल्यूज हैं ऑफ द कॉरस्पॉन्डिंग ब्रांच करंट. आई वन है ब्रांच नंबर वन का, आई टू है ब्रांच नंबर टू का कॉरस्पॉन्डिंग नेटवर्क में.
आई थ्री है ब्रांच नंबर थ्री का, आई फोर है ब्रांच नंबर फोर का, आई फाइव है ब्रांच नंबर फाइव का और आई सिक्स है ब्रांच नंबर सिक्स का। ओके, तो इसका मतलब है इन तीनों का सम जीरो होता है इस जंक्शन पे। तो इसका मतलब है अगर इसको हम इससे मल्टीप्लाई कर दें, ओके, तो अब हम इसको इरेज कर देते हैं। तो दैट मींस इसके लिए अगर हम लिखते हैं आई वन आई टू आई थ्री आई फोर आई फाइव आई सिक्स, ओके, इसका मतलब इस दोनों मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन दैट शुड बी जीरो। इस मैट्रिक्स को अगर हम ए लिखे हैं, ओके, एक्चुअली इंसिडेंस मैट्रिक्स के लिए हमने नोटेशन ए रखा है और टाइसेट मैट्रिक्स के लिए हमने नोटेशन बी रखा है। ओके, तो इसमें ए मैट्रिक्स हमारा ए हो गया और ये मैट्रिक्स आई बी हो गया, तो इस दोनों मैट्रिक्स का प्रोडक्ट जो है दैट इज इक्वल टू जीरो। तो दिस इज द केसीएल, ओके, दिस इज द केसीएल। दैट मींस दिस केसीएल, केसीएल यूजिंग इंसिडेंस मैट्रिक्स, केसीएल यूजिंग इंसिडेंट मैट्रिक्स, ये क्या हो गया, दिस मैट्रिक्स एंड दिस आईबी दैट इज ब्रांच करंट मैट्रिक्स। दिस इज मैट्रिक्स ए एंड दिस इज मैट्रिक्स बी एंड दैट इज इक्वल टू जीरो। ओके, सिमिलरली वी हैव ऑलरेडी सीन दैट इज केवीएल, वी हैव सीन केवीएल यूजिंग टाइसेट मैट्रिक्स। ओके, केवीएल यूजिंग टाइसेट मैट्रिक्स था कि अगर बी टाइसेट मैट्रिक्स है, ओके, ये बी जे टाइसेट मैट्रिक्स, वी हैव ऑलरेडी सीन टाइसेट मैट्रिक्स क्या होता है, बी जे टाइसेट मैट्रिक्स एंड वी वी ब्रांच वोल्टेज है, देन दिस इज इक्वल टू जीरो। तो दिस इज कॉल्ड KCL using incidence matrix and this is KVL using tie-set matrix, where A is complete incidence matrix okay, B is tie-set matrix okay, IB is branch current matrix, branch current matrix, okay, that is equal to I1, I2, I3 and so on. Similarly, VB is branch voltage matrix that is equal to V1, V2 and so on. So here IB and VB are column matrix. IB and VB. If you want to write in matrix notation, then you can write like this. IB and VB are column vector or matrix, column matrix. That is there. Okay. So this is how to write KCL, how to write KVL. KCL कैसे लिखते हैं? KCL लिखने के लिए आपको पहले find out करना है कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स, और उसके बाद अगर आप केवीएल लिखना चाहते हैं तो आपको फाइंड आउट करना है टाइसेट मैट्रिक्स, दैट इज कॉल्ड लूप मैट्रिक्स दैट इज कॉल्ड बी। यहां पे हम बी नोटेशन यूज कर रहे हैं टाइसेट मैट्रिक्स के लिए और ए मैट्रिक्स यूज कर रहे हैं इंसिडेंस मैट्रिक्स के लिए। ओके, तो वंस यू गॉट मैट्रिक्स ए एंड मैट्रिक्स बी, ओके, देन यू राइट ब्रांच वोल्टेजेस, ब्रांच करंट मैट्रिक्स, ब्रांच वोल्टेज मैट्रिक्स एंड देन
you can write KCL, you can write KVL. And now the analysis of these equation obtained from graph theory, obtained from network topology, they will be analyzed for finding the branch voltages. Okay, so that is the use of this. Just solving these equations now. Now solving these equations obtained from graph theory, they will give the solution for the network. That means current in every branch and voltage across every branch. Okay, so that is their KCL, KVL using graph theory. Okay. Now one more example we'll see here. That if graph is given to you, you can find complete incidence matrix. If graph is given to you, you can find complete incidence matrix. But now reverse can be asked in your examination. कि अगर आपको matrix दिया हुआ है, complete incidence matrix दिया हुआ है, और इवन रिड्यूस्ड इंसिडेंस मैट्रिक्स दिया हुआ है, ओके, देन यू कैन ड्रॉ द ग्राफ, कॉरेस्पॉन्डिंग ग्राफ, दैट विल सी विथ वन एग्जांपल, ओके. कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स इज गिवेन एंड draw the graph. In this case, complete incidence matrix will be given to you, okay, and then you can draw the graph, okay, or even a reduced incidence matrix. So you know how to find, if it is given complete incidence matrix, then how to find a reduced incidence matrix, or agar reduced incidence matrix diya hua hai, to how to find complete incidence matrix. If reduced diya hua hai, तो एक रो उसमें नहीं है, एक रो कम है, तो उस रो का वैल्यू क्या होता है, सम ऑफ द वैल्यू एंट्री ऑफ ऑल प्रीवियस रोस, ओके, तो दैट वी हैव ऑलरेडी सीन, ओके, तो वी विल सी हियर, ओके, दिस कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स ए इज गिवन टू यू, लेट ए बी सी डी एंड देयर ब्रांचेस 1, 2, 3, 4, 5 and 6, okay. If it is reduced matrix, reduced incidence matrix, तो ये D वाला row नहीं दिया रहेगा, C तक दिया रहेगा, okay. And अगर complete है, तो corresponding to all nodes आपको entry दिया रहेगा. Then for this given matrix, you have to draw the graph. That is the requirement here, okay. मान लो आपको ये दिया हुआ है entry, for example. I am taking like 1, 0, 0, minus 1, minus 1, 1, 0, 0, 1, 0, minus 1, 0, 0, 1, 0, minus 1, 0, 0, 1, 0, minus 1, okay. Then this is, let 0, 0, minus 1, 1. So this arbitrary, for example, this matrix is given to you. Okay? This matrix is given to you. You have to find its corresponding linear graph. Okay? Agar ye row nahi diya hota, so in this case, this is a reduced incidence matrix. अगर सिर्फ तीन रो दिया हुआ है तो दिस इज रिड्यूस इंसिडेंस फॉर फोर नोड ग्राफ, दिस इज रिड्यूस इंसिडेंस मैट्रिक्स. तो पहले हम कंप्लीट इसको कर लेंगे. हाउ टू डू इट्स कंप्लीट, कि ये एंट्री हम इस रो के कॉरेस्पॉन्डिंग हम लगा लेंगे, देन इट बिकम्स कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स. तो व्हाट दिस एंट्री विल बी, ये पूरे का सम विद निगेटिव साइन, तो दैट इज माइनस वन, दिस इज जीरो, दिस इज जीरो, दिस इज जीरो, दिस इज माइनस वन, दिस इज वन. So either this complete incidence matrix will be given, or you have to make it first complete. अगर reduced incidence matrix दिया हुआ है,
तो उसके एक लास्ट रो को हम ऐड करेंगे। लास्ट रो के वैल्यू क्या होंगे, इस तीनों के सम का निगेटिव, इस तीनों के सम का निगेटिव, तीनों के सम का निगेटिव, इस तीनों के सम का निगेटिव। तो इन दिस वे विल कंप्लीट। फर्स्ट वी हैव टू सी दैट योर इंसिडेंस मैट्रिक्स शुड बी कंप्लीट, रिड्यूस्ड इंसिडेंस मैट्रिक्स से कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स। तो वंस यू गॉट द कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स, नाउ यू कैन प्लॉट इट्स ग्राफ। तो ग्राफ का शेप हर स्टूडेंट का अलग अलग आ सकता है, कोई जरूरी नहीं सेम ही ग्राफ आएगा। ओके, पहले भी हम लोग देख चुके हैं आइसोमॉर्फिक ग्राफ, ऐसे ग्राफ जिसके कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स सेम हो। तो आइसोग्राफ, आइसोमॉर्फिक ग्राफ्स नेचर के हो सकते हैं, दैट इज शेप ऑफ द ग्राफ हर एक बच्चे का अलग अलग हो सकता है। ओके, फॉर एग्जाम्पल लेट दिस एंड वी ड्रॉ दिस ग्राफ। तो पहले क्या करेंगे, चार नोड बना लेंगे, एक नोड, दो नोड, तीन नोड, चार नोड। ठीक है, लेट दिस नोड इज ए, दिस नोड इज बी, दिस नोड इज सी, दिस नोड इज डी। चार नोड हमने बना लिया। ओके, तो सी यार, ए से डी तक, ए और डी ओरिएंटेड, ए से अवे एट डी के टुवर्ड्स, तो दिस इज द ब्रांच नंबर वन। व्हाट अबाउट ब्रांच नंबर टू, इट इज बिटवीन ए एंड बी, ए और बी में है ब्रांच नंबर टू, बी से अवे है और ए के टुवर्ड्स है, दैट इज दिस इज ओरिएंटेशन। ओके, व्हाट अबाउट ब्रांच नंबर थ्री, ब्रांच नंबर थ्री है ए और सी के बीच, ए और सी के बीच, ओके दैट इज ब्रांच नंबर थ्री, और ये ए से अवे है और सी के टुवर्ड्स है, तो दिस इज ओरिएंटेशन। ओके, व्हाट अबाउट ब्रांच नंबर फोर, इट इज बिटवीन बी एंड सी, इट इज बिटवीन बी एंड सी, बी एंड सी, एंड बी से अवे है, सी के टुवर्ड्स है, तो इसका ओरिएंटेशन ये हो गया। ओके, व्हाट अबाउट ब्रांच नंबर फाइव, ब्रांच नंबर फाइव इज बिटवीन बी एंड डी, दैट इज बिटवीन बी एंड डी, बी से अवे है और डी के टुवर्ड्स है, दिस इज ओरिएंटेशन। ओके, ब्रांच नंबर सिक्स इज बिटवीन सी एंड डी, सी एंड डी, इट इज टुवर्ड्स सी एंड अवे फ्रॉम डी, दिस इज अ ग्राफ, दिस ग्राफ इज रेडी। कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स इज गिवेन टू यू, नाउ यू कैन ड्रॉ ग्राफ फॉर दिस मैट्रिक्स। अगर ये मैट्रिक्स आपका रिड्यूस इंसिडेंस मैट्रिक्स दिया है, तो वन एक्स्ट्रा रो यू हैव टू प्रिपेयर योर सेल्फ, ओके, फ्रॉम द हेल्प, बाय द हेल्प ऑफ अदर रो। द एंट्री ऑफ दिस एक्स्ट्रा रो विल बी निगेटिव ऑफ सम ऑफ ऑल, मीन्स फर्स्ट ऑफ ऑल आपका कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स वो रेडी हो जाना चाहिए, एंड फ्रॉम दैट यू कैन मेक द ग्राफ। ओके, इन दिस वे। ओके, तो कोई जरूरी नहीं है कि सब किसी का शेप ऐसा ही आए, आई विल टेक द अदर शेप ऑफ द ग्राफ। ओके, हमारे पास चार नोड है, समवन कैन ड्रॉ लाइक दिस, लेट ए नोड, बी नोड, सी नोड, डी नोड। ओके, तो ऑल द फोर नोड्स आर ड्रॉन हियर, नाउ सी ए एंड डी, ए एंड डी, ए से अवे और डी के टुवर्ड्स, तो दिस इज ओरिएंटेशन। ए एंड बी, ए से टुवर्ड्स, बी से अवे, दिस इज ओरिएंटेशन। ओके, ब्रांच नंबर थ्री बिटवीन ए एंड सी, ए एंड सी, ब्रांच नंबर थ्री इज बिटवीन ए एंड सी, ए से अवे और सी के टुवर्ड्स, दिस इज ओरिएंटेशन। ओके, ब्रांच नंबर फोर बी एंड सी के बीच में है, बी एंड सी, ओके, ब्रांच नंबर फोर बी से अवे है और सी के टुवर्ड्स है, तो दिस इज ओरिएंटेशन। ब्रांच नंबर फाइव इज बिटवीन बी एंड डी, बी एंड डी, दैट इज इन दिस वे, बी एंड डी, इट इज बी से अवे और टुवर्ड्स डी, दिस इज ओरिएंटेशन। ओके, ब्रांच नंबर सिक्स इज बिटवीन सी एंड डी, सी एंड डी, एंड ओरिएंटेशन क्या है, सी के टुवर्ड्स है और डी के अवे है, दिस इज दैट, तो दिस इज अदर ग्राफ, दिस इज ग्राफ नंबर टू एंड दिस ग्राफ नंबर वन।
both the graphs are drawn from the same complete incidence matrix. That means इस दोनों ग्राफ का जो इंसिडेंस मैट्रिक्स है यही है. इससे मतलब बोथ द ग्राफ्स आर आइसोमॉर्फिक. ओके, बोथ द ग्राफ्स आर आइसोमॉर्फिक. तो इन दिस वे यू कैन ड्रॉ द ग्राफ फ्रॉम द गिवन कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स. तो दोनों हमने वाइस वर्सा देख लिया कि अगर इंसिडेंस मैट्रिक्स दिया हो तो ग्राफ कैसे बनाते हैं, ग्राफ दिया हो तो इंसिडेंस मैट्रिक्स कैसे बनाते हैं, और अगर रिड्यूस इंसिडेंस मैट्रिक्स दिया हो तो पहले उसे कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स कैसे बनाते हैं और फिर उससे ग्राफ कैसे बनाते हैं. सिमिलरली अगर ग्राफ दिया हो तो उससे कंप्लीट इंसिडेंस मैट्रिक्स कैसे बनाते हैं और फिर उसे रिड्यूस इंसिडेंस मैट्रिक्स कैसे बनाते हैं. दैट वी हैव सीन. टुडे वी विल स्टॉप हियर एंड विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट क्लास. थैंक यू वेरी मच.